This chapter is going to deal quantitatively to explain the extent of completion, quantitatively to explain the extent of chapter deals with what? ठीक है, explaining the extent of completion of any chemical reaction under given circumstances and quantity of reactant used. ठीक है, the extent of completion is guided by equilibrium constant, which is an intrinsic property of reactant product pair. So equilibrium constant is an intrinsic property of reactant product pair, and obviously the Gibbs free energy is the factor or is the physical parameter which helps us in getting the quantitative value of this equilibrium constant, that is extent of completion. So chemical equilibrium के अंदर में primarily हमें इसी चीज के ऊपर focus करना होता है, physical या chemical changes की equilibrium constant को स्टडी करना होता है हमें, एंड दैट इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हैपेंस टू बी एन इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ऑफ द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट. व्हाटएवर योर रिएक्टेंट, इफ इट इज अ फिजिकल चेंज, इनिशियल प्रॉपर्टीज एंड फाइनल प्रॉपर्टीज, और इनके बीच का ये होता है, लिंक होता है या उन पे डिपेंडेंट इंट्रिंसिक पैरामीटर होता है. ठीक है, सी एक चीज लास्ट में मैंने लिखवाया था कंक्लूजन के टाइम पर, वंस वी स्टार्ट द डिस्कशन ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम, ये चीज स्कोप ऑफ द चैप्टर के अंदर में नोट कर लो. दो पॉइंट्स, एक मिनट रुको, मुझे थोड़ा सा एक छोटी सी चीज देखनी है, सो आई विल बी बैक हियर. Noted this part. ठीक है, नोट कर लो फिर टेल मी. She has drawn something. What will it do? A walking dog, but this walking dog can also be used as a mount of games. You can play on it, use the dog on it, and then we can also just see videos on it, such as $1 million, $100 million. Okay. See, the process of chemical equilibrium, or you can see the state of chemical equilibrium can be explained
using two different concepts. The first one is definitely the thermodynamic concept, energy concept. There is another concept through which the chemical equilibrium, state of chemical equilibrium can be explained. It's not the process, it's the state of chemical equilibrium has two approaches to it. The first one is thermodynamic approach and the second one is kinetics or rate approach. ठीक है. Thermodynamic approach में हम लोग क्या बोलते हैं कि chemical equilibrium is a compromise between minimization of enthalpy and maximization of disorder. ठीक है. Delta H naught minus T delta S naught. Minimization of energy and maximization of disorderness or this क्या बोलते हैं maximization of entropy of the system. Is that okay? That's the thermodynamic concept for us, or thermodynamic approach of thermodynamic approach to equilibrium. Is that okay? मिनिमम एनर्जी या फिर मैक्सिमम डिसऑर्डरनेस. यस आई एम सेइंग कि एक सेकंड हो गया हर्षित. हाँ हेलो, आवाज आ रही है हर्षित मेरी? हर्षित सर आवाज आ रही है? आ रही है. हाँ तो पूछ रहा हूँ, मुझे बताओ. देश पांडे का हो गया. सी आई वाज जस्ट सेइंग कि थर्मोडायनेमिक अप्रोच टू इक्विलिब्रियम, केमिकल इक्विलिब्रियम tells us that the equilibrium or chemical equilibrium is a state where there happens to be a minimization of energy. ठीक है, minimization of energy or minimization of enthalpy of the system plus maximization of entropy or maximization of disorderness of the system. ठीक है, तो एक एंड पर होता है हमारे पास मिनिमाइजेशन ऑफ एनर्जी और दूसरे एंड पर होता है हमारे पास मैक्सिमाइजेशन ऑफ एंट्रोपी. ठीक है, एंड अगर एनर्जी मिनिमाइज हो रही है, किसी चीज़ की पोटेंशियल एनर्जी मिनिमाइज हो रही है, तो बाय डिफॉल्ट ये भी होता है कि उसका एंट्रोपी भी मिनिमम होते जाएगा. ठीक है, therefore it is said that it's a compromise between minimization of enthalpy and maximization of entropy. Am I making this point clear? See, actual idea ये है कि किसी भी system से अगर आप heat निकालने लगोगे, enthalpy को reduce करने लगोगे, तो उसके motions affect होएंगे. ठीक है, और मोशन इफेक्ट हुआ तो डिसऑर्डरनेस अफेक्ट होगा, दैट विल स्टार्ट श्रिंकिंग. नाउ वी आर लुकिंग आउट फॉर अ लेवल वेयर द पोटेंशियल, मिनिमम पोटेंशियल और मिनिमम एनर्जी स्टेट एंड मैक्सिमम इन डिसऑर्डरनेस को एग्जिस्ट. अब ये मैक्सिमम कैसे होगा, तो दोनों का जो ये एंटिटी है, ठीक है, ये जो हमारे पास रिलेशन है डेल्टा एच नॉट माइनस टी डेल्टा एस नॉट इज इक्वल टू जी नॉट, यहाँ पर इसका मिनिमाइजेशन और इसके मैक्सिमाइजेशन का इट्स अ काउंटर प्ले. दैट काउंटर प्ले इज टर्म्ड एज केमिकल इक्विलिब्रियम.
जहाँ पर ये चीज इसको काउंटर करे या ये चीज इसको कंप्लीटली काउंटर कर पाए, दैट इज द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. एम आई मेकिंग सेंस नाउ? सो यू हैव टू थिंग्स. वन थिंग इज मैक्सिमाइजेशन ऑफ डिसऑर्डरनेस एंड अनदर थिंग इज मिनिमाइजेशन ऑफ एंथैल्पी. नाउ दीज टू थिंग्स टूगेदर क्रिएट free energy, and free energy happens to be the indicator of equilibrium, right? Hello. ठीक है. अथर्व देश पांडे, आपने कहाँ तक नोट किया? जल्दी से नोट करो फिर, या फिर फोटो ले लो यहाँ तक का. ठीक है, दिख रहा है ना? एक दो तीन चार. बेसिकली थर्मोडायनेमिक अप्रोच जो है, थर्मोडायनेमिक चैप्टर में मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था, तो नॉट मच टू बी टॉक्ड अबाउट दिस एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. हाउएवर, जस्ट टू गिव यू अ बैकड्रॉप एंड टू पुट डाउन द नोट्स प्रॉपरली, ये पॉइंट को डिस्कस किया हमने. और इस केमिकल इक्विलिब्रियम के कॉन्सेप्ट के हिसाब से के द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट is equal to product raised to the power stoichiometric coefficient of product 1, product 2 into its raised to the power of its stoichiometric coefficient, reactant 1 raised to the power of stoichiometric coefficient, reactant 2 raised to the power of stoichiometric equilibrium constant happens to or is given by this expression which we have already discussed in thermodynamics. See, there is a point written, concentration of reactant and products are taken at equilibrium. These concentrations are taken at equilibrium. If it is at equilibrium, then only it corresponds to K. If it is not at equilibrium, these things will start giving what? They are going to give the value of Q, reaction quotient. ठीक है. Only when these values are taken at equilibrium, this ratio will be referred as equilibrium constant. If this ratio is not taken at equilibrium, it will not be referred as equilibrium constant. Rather, it will be referred as ये नोट हो गया. दिस क्यू इज रिएक्शन कोएफिशिएंट. अगर किसी भी कंडीशन अदर देन इक्विलिब्रियम के लिए हम कैलकुलेट कर रहे हैं, अदर देन इक्विलिब्रियम के लिए, तो इट इज गोइंग टू बी रेफर्ड एज रिएक्शन कोएफिशिएंट. एट इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशंस के लिए कर रहे हैं, तो इट विल बी कॉल्ड एज इक्विलिब्रियम कांस्टेंट. तो फिर इसको थोड़ा फिर उसको पता है कि हाँ छुएगा नहीं, तो वो फिर बोलती मम्मा दिस इज एग्जिट नोट, देन शी
यू कैन इन फैक्ट स्टार्ट फ्रॉम हियर अथर देश जैसे उसको लेट के पढ़ने के लिए सिखा देती हूँ, सो जाएगी टीचर के इंसान में। हम देखना टीचर बोल रही है कि वो अपना ना वो सब्जेक्ट लगाती है हर चीज में कि ये चीज आया देर उसको नहीं। सॉरी, the kinetics approach of equilibrium suggests us that the rate of formation of product from reactant, that is rate of forward reaction, and rate of formation of reactant from product, that is rate of backward reactions, backward reaction is equalized at state of equilibrium. Are we getting this point? Equilibrium, chemical equilibrium, can be stated as a state where the rate of forward reaction, that is rate of formation of product from reactant, is equalized by rate of backward reaction, that is rate of formation of reactant from the product. Is that okay? Hi, Pasha. Hello. Is this okay? Awesome. शशांक डाल प्रोजेक्शन मैं जो बोल रही हूँ वो एक बार आप दोनों को और शशांक आप सर्टिफाई करो। मैं 1 to 10 अभी जनवरी चल रहा है, ठीक है। मैं फरवरी कर रहा हूँ, मेरे को फरवरी में सबसे तो व्हाट आई डू इज मैं पूरे मंथ का प्रोजेक्शन एंड जान में जो एक्चुअल रिसीव जान यार के लिए जो एक्चुअल रिसीव हुआ मुझे वो डालूंगी मैं फेयर में जो फाइल कर रही हूँ। एम आई राइट? Have we noted this? Hello. Sir, वो law of mass and momentum. हाँ. Now, this is something which is related to kinetics approach of chemical equilibrium. There is a law called law of mass action, which says that rate of reaction is directly proportional to concentration of reactants, ठीक है, present
in the reaction raised to their stoichiometric coefficient. ठीक है, raised to their stoichiometric coefficient, या raised to stoichiometric coefficient of that reactant in the balanced chemical equation. ठीक है, so rate of forward reaction for a reaction which can be represented like this is going to be given as rate of forward reaction directly proportional to concentration of A raised to the power B into concentration of B raised to the power B. Now this thing I have already told you guys. इसको क्या read करते हैं हम लोग? अगले महीने का projection हम करते हैं ना? Concentration of E. राइट और जो भी रहेगा उसका कंसेंट्रेशन. दिस इज ऑल्सो नोन एज रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन आर एस. यहाँ रेट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्मेशन पी आर पी भी बोलते हैं इसको. ठीक है, दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू A raised to the power A into B raised to the power B. The proportionality, the sign of proportionality is replaced by a constant called forward rate constant or rate constant of forward reaction. ठीक है, Kf, this is small k. ठीक है, स्मॉल लिखने की कोशिश करी है मैंने, बट आई डोंट नो वेदर आई हैव सक्सीडेड और नॉट, देयरफॉर आई एम टेलिंग यू गाइस इट्स के एफ. ठीक है, दिस इज कॉल्ड रेट कांस्टेंट. जनवरी का रिटर्न, लेकिन जो फेब में फाइनल होगा, आप मंथ के क्लियर में अगर फाइनल कर रहे हो तो आप पूरे मंथ का, आप ऐसे सोच सकते हैं सिमिलरली साथ में फाइनल कर रहे हो. The rate of backward reaction RB or rate of formation of reactant. ठीक है, rate of backward. अब शशांक आई थिंक क्वेश्चन आपके लिए है कि वो जो फाइल आपने भेजी है उसमें उनका कुछ रिकॉर्ड में प्रॉब्लम है, और अगर शशांक मतलब ये चीज मैं वो रिटर्न फाइल नहीं करती तो मुझे वो नहीं पता है कि आप मंथ अलग अलग करके लिखते हो. फॉर एग्जांपल प्रोजेक्शन में आप अगर ट्रांसफर फाइलिंग कर रहे हो तो प्रोजेक्शन में आप जैन प्रोजेक्शन करके लिखते हो और एक्चुअल में दिसंबर एक्चुअल करके लिखते हो, या कैसे लिखते हो आप? सॉरी, रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ रिएक्टेंट क्लैरिफाई कर दिस इज रेफर्ड एज आर. ठीक है, और यहाँ पर के भी क्या रहेगा? बैकवर्ड रेट कांस्टेंट. Is this okay? यहाँ तक की चीजें हम लोगों को क्लियर है? ऑल ऑफ यू? हाँ सर बेटे. हाँ मतलब नोट कर लो, बात क्लियर है कि नहीं वो इम्पोर्टेंट है मेरे लिए, बाकी नोटिंग तो होती हो जाएगी. अरे भाई क्या बना?
नहीं मैडम, मुझे अभी कोई हेल्थ इंश्योरेंस की जरूरत नहीं है. Personality which is being removed. ठीक है. Therefore a constant is added to its name. ठीक है. अच्छा अब देखो इसके वेरिएशन वगैरह के बारे में अगर आप लोगों के दिमाग में कुछ आ रहा होगा ना, तो वेरिएशन ऑफ दिस इज नॉट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर. ठीक है. दैट आई विल सेपरेटली डील इन केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर. व्हेन आई विल बी डीलिंग केमिकल काइनेटिक्स, आई विल डील विद द वेरिएशन ऑफ Kf एंड Kb एंड फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग इट. एम आई मेकिंग सेंस? और वहां पर लॉ ऑफ मास एक्शन जो होगा ना, वो भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है. ठीक है, थोड़ा सा चेंज हो जाता है. लॉ ऑफ मास एक्शन वहां पर होल्ड नहीं करता है. वहां पर मैं पढ़ाऊंगा तो मैं ये पढ़ाऊंगा कि रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा हमारा, वो दिस थिंग मल्टीप्लाइड बाय ए रेज टू द पावर सम एक्सपेरिमेंटल वैल्यू. ये पावर ए जो है ना, स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट हमने किया है, दैट डजंट होल्ड्स. इन फैक्ट दैट थिंग इज रिप्लेस्ड बाय ये पावर जो होता है ना, वो एक्सपेरिमेंटली ड्रिवन होता है. ठीक है, या एक्सपेरिमेंटली ड्रॉन कंक्लूजन होता है वो. मेकिंग सेंस? बट स्टिल उसको से, मतलब उसको मैं स्टार्टिंग पॉइंट ले करके स्टिल मैं इक्विलिब्रियम के लिए ये लॉ ऑफ मास एक्शन जो डिफाइन कर रहे हैं ना, इसको मैं प्रूव कर सकता हूँ. सो एनीवे दोज प्रूफ्स आर गोइंग टू बी पार्ट ऑफ केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर. वी आर नॉट गोइंग टू डिग मच डीपर इन टू वॉट फैक्टर्स और वॉट आर द थिंग्स विच इज गोइंग टू इन्फ्लुएंस Kf एंड Kb. ठीक है, क्योंकि Kf एंड Kb इज नॉट द की थिंग विच वी नीड टू स्टडी इन इक्विलिब्रियम. दे आर जस्ट अ रोडवे फॉर अस इन ऑर्डर टू रीच टू केमिकल इक्विलिब्रियम. सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट देम अप टू दैट एक्सटेंट ओनली. Rest of the talking regarding Kf and Kb is going to come in chemical kinetics. ठीक है? I hope I made myself clear. Yes, sir. Any doubts? No, sir. Okay. At establishment of equilibrium, या फिर आप लिख सकते हैं at the state of chemical equilibrium, the forward and backward rates equalize each other. ठीक है, and hence we have Rf is equal to Rb, right? Rf is equal to Rb से मैं replace करके Kf into concentration of A equilibrium power A, B equilibrium power B is equal to Kb, C equilibrium power C, D equilibrium power D कर लिया, and it becomes Kf by Kb is equal to this thing. Is this okay? Now this ratio of Kf and Kb, ratio of Kf and Kb is referred as equilibrium constant. ठीक है? So, equilibrium constant क्या है? एक तरफ तो डेल्टा जी से इफेक्ट हो रहा है या डेल्टा जी नॉट से डेराइव हो रहा है. डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के. ठीक है, और दूसरी तरफ दूसरे एंड पर ये फॉरवर्ड रेट कांस्टेंट और बैकवर्ड रेट कांस्टेंट ऑफ द प्रोसेस के ऊपर या उससे भी डेराइव हो रहा है. इज दैट ओके? यहाँ पर दूसरा एंड मतलब दूसरा अप्रोच. हाँ, दूसरा अप्रोच, राइट. पहले अप्रोच से तो हम लेकर के आए ही थे कि इक्विलिब्रियम इज इक्वल टू दिस. यहाँ पर ये दूसरे अप्रोच से भी हम लेकर के आ रहे हैं सेम थिंग. बस यहाँ पर ये है कि इक्विलिब्रियम जो है इस रेशियो को हम बोल रहे हैं, और ये रेशियो क्या है?
this is something which is related to rate or kinetics of the reaction. Making sense? Yes, sir. Okay. So please note K, it is referred as chemical equilibrium constant. ठीक है, और टू कैलकुलेट इट्स क्वांटिटेटिव वैल्यू वी मस्ट टेक इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स. हाउएवर फॉर एनी अदर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स अदर देन इक्विलिब्रियम कंडीशन द रेशियो ऑफ कंसंट्रेशंस रेज्ड टू स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट इज टर्म्ड एज reaction quotient. ठीक है, and it is defined like this, where A, B, C, D indicates concentration of reactant and product at any time. ठीक है, not specifically at equilibrium. और हाँ बोलो ना. क्या बोल रहे हो, फिर से एक बार बोलो. तो थर्मोडायनेमिक्स में रिएक्शन कोएफिशिएंट पीसी रेशियो से पीडी रेशियो भी प्रेशर के फंक्शन. हाँ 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 आ रहा है, वो भी आएगा, डोंट वरी, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इट. सी एंड पी आर इंटर रिलेटेड, एंड नॉट ओनली दैट, सी पी एंड देयर इज समथिंग कॉल्ड एज एक्स मोल फ्रैक्शन. All these three things are interrelated things. ठीक है, and we know it very well. Concentration is equal to concentration into RT is equal to P. ठीक है, तो pressure और concentration directly correlate हो गया. Mole fraction और pressure जो होता है वो related होता है. Isn't it? Pi is equal to xi into pt, where xi is mole fraction. ठीक है? हाँ सर. Pi is equal to ci into rt. ठीक है? तो ci rt is equal to pi is equal to xi. ठीक है ना, सॉरी एक्स आई पी टी. ठीक है, सो पी आई एक्स आई एंड सी आई दे आर इंटर रिलेटेड इन डी, देर इज नो डाउट इन दैट. मेकिंग सेंस टू ऑल ऑफ अस? यस, फ्रॉम डाल्टन्स लॉ. This is from Dalton's law. Can we take this down from here to here? Thereafter, I'll start explaining this part. ठीक है. फ्री एनर्जी कर्व एंड ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट, ये रिएक्टेंट्स की एनर्जी है. दिस इज फ्री एनर्जी ऑफ, फ्री एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट. दिस इज एनर्जी ऑफ, नॉट दिस, दिस फ्री एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट्स. One minute, one second.
end of Monday. Noted. हेलो सर, वो ग्राफ ठीक है? सर वो ग्राफ दिखा रहा हूँ, सर ये वाले केस में आपने जो फ्री एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट है वो ऊपर लिखा है, तो जब वो नीचे होगा तो उसका मतलब क्या होगा? सी अभी जो है ये रिएक्टेंट फेवर्ड रिएक्शन है, इसमें कभी भी इस तरह के रिएक्शन में कभी भी इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश होएगा ना, तो यू विल ऑलवेज हैव मोर अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट देन प्रोडक्ट, ठीक है? जब ये नीचे रहेगा और ये ऊपर रहेगा तो यू विल हैव मोर अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है, एंड लेस अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट व्हेन इक्विलिब्रियम इज एस्टेब्लिश्ड, ठीक है? और कुछ रिएक्शंस ऐसे होंगे जहां पर दोनों बराबर बराबर वैल्यूज पे हैं, फ्री एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट बराबर बराबर है, तो जब इक्विलिब्रियम फॉर्म होएगा तो दोनों लगभग बराबर क्वांटिटीज में रहेंगे, ठीक है? Is that okay? That's okay. So,
This is the state of equilibrium or delta G naught. If I have only three pencils, then I have to give to three people. What can I do? 1 plus 1 plus 1 will be 3 times 1. That is 1 plus 1 plus 1 will be 3 times 1. And what is 3 noted. Times 1? 3 times 1 is 3. Can I go ahead? Yes or no? How much is the answer for 3 into 1? Okay. And this is the multiplication sign. The state of chemical equilibrium is dynamic in nature and hence categorized as dynamic equilibrium or non-stable equilibrium. ठीक है? Dynamic equilibrium or non-stable equilibrium. The state of chemical equilibrium is categorized as dynamic or non-stable equilibrium. Is that okay? Dynamic या non-stable equilibrium को अगर मैं explain करने की कोशिश करूँ आप लोगों को तो मैं ऐसे करूँगा कि suppose I have a system, ठीक है? जिसमें मैं इनिशियली 200 मॉलिक्यूल्स लेता हूँ ए टाइप के और 400 या 300 मॉलिक्यूल्स रहते हैं मेरे पास बी टाइप के. दे आर रिएक्टिंग. रिएक्ट करके रिएक्शन चालू हुआ, धीरे धीरे सी एंड डी फॉर्म होना चालू होंगे या सी फॉर्म होना चालू होता है. आफ्टर सम टाइम इट इज फाउंड दैट ये 100 बचा रह गया, ये भी 100 बचा रह गया और इसके 200 यूनिट्स फॉर्म हो गए. और इसके बाद दीज नंबर्स आर नॉट चेंजिंग. एज दीज नंबर्स आर नॉट चेंजिंग दैट विल बिकम द केस ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. एम आई राइट? केमिकल इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है? कंसेंट्रेशन और पार्शियल प्रेशर और मोल फ्रैक्शन मोल फ्रैक्शन ऑफ रिएक्टेंट. एक सेकेंड. हेलो. कंसेंट्रेशन और पार्शियल प्रेशर और मोल फ्रैक्शन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट बिकम्स नॉन चेंजिंग. And once it becomes non-changing, that state is called chemical equilibrium. State of chemical equilibrium. ठीक है? State of chemical equilibrium. So अभी अब मेरा जो point है वो ये है. दो मिनट. अब मैं एक चीज दो मिनट में बोलूँगा. एक चीज करती हूँ. चीज लीनी. चली. एक मिनट में चलो मैं आता हूँ फिर मैं इसको आगे कंटिन्यू करता हूँ. एक सेकेंड. हेलो. यस बैक टू डिस्कशन. हाँ मैंने ये बोला कि आई टुक 200 मॉलिक्यूल्स ऑफ ए एंड 300 मॉलिक्यूल्स ऑफ बी. दे रिएक्टेड टुगेदर टू फॉर्म सी. इनिशियली सी के मॉलिक्यूल्स नहीं लिए थे. सी जो भी बना वो ए और बी के कॉम्बिनेशन से बना है. ठीक है? एक टाइम आता है जिसके बाद हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि ए के 100 मॉलिक्यूल्स हैं, बी के 100 मॉलिक्यूल्स बचे हैं और सी के 200 मॉलिक्यूल्स बन गए हैं. ठीक है? उसके थोड़े देर के बाद हम फिर से नोटिस करते हैं कि द नंबर्स आर नॉट चेंजिंग क्योंकि नंबर्स सेम है. ठीक है? That means either concentration, partial pressure or mole fraction, जिस terms में भी हम बोलना चाहें उस terms में
रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट से क्वांटिटी जो है वो नॉन चेंजिंग हो गई है. द मोमेंट इट बिकम्स नॉन चेंजिंग दैट मींस वी हैव अचीव द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. इज दैट ओके? यहाँ तक की बात समझ में आ गई या नहीं आई? सारे लोगों को आ गई? द मोमेंट दिस कंसेंट्रेशन और नंबर ऑफ पार्टिकल्स ऑफ इंडिविजुअल रिएक्टेंट एंड कंपोनेंट एंड प्रोडक्ट बिकम्स नॉन चेंजिंग दैट इज व्हेन वी से दैट द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम हैज बीन अचीव्ड. ठीक है, स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम हैज बीन अचीव्ड. इज दैट ओके? वंस अगेन, किसी को नहीं समझ में आया तो बोल दो. ठीक है, अदरवाइज नेक्स्ट थिंग इज, नाउ सपोज ये 100 पार्टिकल्स जो है ना उनको स्पेसिफिक नंबरिंग दे देते हैं हम लोग, 1, 2, 3, 4, 5, up to 100, और बी के भी 100 पार्टिकल्स को इसी तरीके से नंबर दे देते हैं हम लोग. ठीक है, 1, 2, 3, up to 100. ठीक है, इस इंस्टेंस पे हमने नंबरिंग किया उनका, एंड अगले इंस्टेंस या थोड़ी देर के बाद फिर से ऑब्जर्व हम करेंगे तो टोटल काउंट ऑफ पार्टिकल ए के हमारे पास तब भी, मतलब थोड़ी देर बाद जब हम ये टाइम टी इज इक्वल टू मान लो 5 सेकेंड पर हमने नंबरिंग करी एंड t इज इक्वल टू 50 सेकेंड पर फिर से हम ऑब्जर्व करना चालू करते हैं. ठीक है, तो पार्टिकल्स ए के पार्टिकल्स का काउंट जो रहेगा वो अभी भी 100 ही रहेगा. ठीक है, बट व्हाट वी विल ऑब्जर्व इज कि जो नंबर किया था हमने वो नंबर्ड पार्टिकल्स जो है वो कहीं कहीं पर मिस कर रहे हैं. जैसे मे बी 1 इज मिसिंग, मे बी 25 इज मिसिंग, मे बी 23 इज मिसिंग, मे बी 78 इज मिसिंग, मे बी 68 इज मिसिंग, मे बी 64 इज मिसिंग, एंड सो ऑन सो फोर्थ. आर वी गेटिंग दिस पॉइंट? ये बात समझ में आ रही है कि कुछ जो नंबर करके रखा था हमने, जिन पे नंबर लिख के रखा था, वो गायब हो गया है, वो नहीं है, लेकिन टोटल काउंट ऑफ पार्टिकल सभी भी 100 ही है. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि दो द टोटल नंबर काउंट ऑफ द पार्टिकल्स ऑफ ए बी एंड सी आर नॉन चेंजिंग. ठीक है, बट एट इंडिविजुअल लेवल द रिएक्शन इज स्टिल हैपनिंग. सम नंबर्ड पार्टिकल्स ऑफ ए रिएक्टेड विथ नंबर्ड पार्टिकल्स ऑफ बी and it formed C, and at the same time some of the C particles got broken down into A and B. Is that okay? Yes sir. Making sense to everyone? Yes. And that is why it is called a case of dynamic equilibrium. Though the concentration at macroscopic level is not changing, theek hai, still, at microscopic level, the reaction is still proceeding in both forward and backward directions. Is that okay? Yes, sir. So, we can take this first point and we can just say, hello. Haan, bole na. Haan. हाँ, चलेगा चलेगा. ठीक है, नहीं नहीं ठीक है, चलेगा. वो उनको बोल देना, मतलब एक बार शाम को भी रिमाइंड कर लेना. चलेगा चलेगा, ओके. ठीक है ठीक है, चलेगा. डिंपल जी को, ओके.
हाँ नहीं वो बताया उन्होंने कॉल किया मुझे। दूसरी चीज ये था ये ऑडिट वगैरह किसने प्रिपेयर किया है, इसी सीए ने किया है या किसी दूसरे ने किया? ठीक है उनके डिटेल्स एक बार शेयर कर दीजिएगा मुझे या फिर मैम को। ठीक है चलेगा चलेगा। हाँ नहीं, वो नाम सिर्फ उनका शेयर कर दीजिए हमसे। हाँ नाम और कांटेक्ट नंबर। हाँ, वो भेज दीजिएगा। ठीक है चलेगा। ओके। नहीं, बात नहीं करवानी है अभी, सिर्फ नाम और कांटेक्ट नंबर भेज दीजिएगा। ओके। नहीं, डिटेल्स नहीं चाहिए होगा यार, डिटेल्स तुमसे क्यों लूंगा, डिटेल्स तो कमिटी के मेंबर्स वो प्रॉपरली हैंड ओवर करेंगे ही हमें ना। ठीक है ओके। ऑफिस मैनेजर को कॉल जाएगा तो तो मुझे तुरंत एग्जांपल नोट करना था उसको बोलो फोन बनवाने के लिए। चलना ना ना, मैं अब ग्रुप में ये तो ना। नहीं, अब मैं ग्रुप में कंप्लेंट डालूंगी मिस्टर। मैं तो पर सॉरी क्या बोल रहे हो? तो मुझे वो एग्जांपल नहीं, मैं ऐसे करूंगी। ये वाला एग्जांपल। हाँ सर। सी ये एग्जांपल नोट करने का कोई पॉइंट नहीं है, आप इस चीज को नोट करिए ना। ठीक है, व्हेन द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम इज सेट टू बी अचीव्ड, इट इज व्हेन कंसेंट्रेशन और पार्शियल प्रेशर और मोल फ्रैक्शन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट बिकम्स नॉन चेंजिंग, दैट इज व्हेन यू कम टू कंक्लूजन दैट स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम हैज बीन अचीव्ड। इज दैट ओके? सो नोट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, यू फर्स्ट नोट दिस। एक सेकेंड रुको, मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैंने इसीलिए इस तरफ ला करके रखा था कि आप लोग ये पॉइंट को नोट करें। ये नोट हो गया? तो नहीं, मैं बोल रहा था कि हाँ वो आप सर। एक बार वापस बताओ, क्या चीज वापस बताऊं? वो जो आपने बोला बीच में से निकाल देते हैं। अच्छा अरे देखो रुक जाओ, नंबर्स थोड़े और कम कर देता हूं। सपोज मैं ये A1, दिस इज ए टाइप मॉलिक्यूल, A2, A3, A4, A5, ऐसे करके A20 तक मॉलिक्यूल्स लेता हूँ या A10 तक मॉलिक्यूल्स लेता हूँ, A7, A8, A9, A10, 10 मॉलिक्यूल A के, इनको रिएक्ट कराया मैंने 12 मॉलिक्यूल ऑफ बी से। ठीक है, B2, B3, B4, B5, B6, B7, B8, B9, B10, B11, B12। ठीक है, ये दोनों रिएक्ट करके बनाते हैं सी। तो जब रिएक्शन होएगा तो थोड़े देर बाद आपको क्या बचेगा? इनिशियली अगर कोई भी सी नहीं है, ठीक है, ए बी इज मेकिंग सी, तो और इनिशियली हमको पता है कि हमारे वेसल में, बड़े वाले वेसल में कोई भी सी नहीं है। ठीक है, तो थोड़े देर बाद वेसल की कंडीशन क्या रहेगी? सपोज ये रहती है पहला, तीसरा, चौथा और सातवा ए, एक और बचा लेते हैं आठवा ए। पांच ए जो है वो बचे हुए हैं, बाकी के पांच जो है वो रिएक्ट कर गए। ठीक है, और बी भी छह बचे हुए हैं, छह रिएक्ट कर गया। ठीक है, B2, B4, B7, B8, B9 एंड B11, ये छह बी वाले एटम्स मॉलिक्यूल्स बचे हुए हैं और प्लस सी के छह या सात या आठ या 10 जो भी बनाना है बना सकते हैं, 10 मान लो बन जाते हैं सी के। सी
C1, C2, C3, C4, इनको भी लेबलिंग कर दी हमने, C5, C6, C7, C8, C9, C10, 10 चीजें बच गई. Is that okay? This is the state at the end of, suppose, t is equal to 2 minutes पे, ठीक है. अब t is equal to 4 minutes पे मैंने observe किया, t is equal to 4 minutes पे, what I found is the total number of A and B are still the same. Even the C is same, the total number. But A वाले में क्या रहेगा कि ये पांच जो थे, इन पांच में से तीन ही बचे हुए हैं, बाकी दो A जो है वो नए बिने लेवल वाले आ गए हैं. Are we getting this point? Suppose एक A3 बचा हुआ है, A7 बचा हुआ है और A8 बचा हुआ है. A1 एंड A4 आर मिसिंग, ठीक है. ये रिप्लेस हो गए हैं दो ऐसे A से जो लेबल्ड नहीं है, नॉन लेबल्ड है. सिमिलरली B वाले केस में भी टोटल 6 हैं बचे हुए, लेकिन तीन जो है वो लेबल्ड है और तीन जो है वो अनलेबल्ड है. सपोज B2, B7 and B9 are remaining labeled one and 3B जो है वो unlabeled है. And C के साथ भी ऐसा ही हो रहा है, total तो 10 है जो कि यहाँ पर था, लेकिन labeled जो है वो 5 ही बचा हुआ है और 5 unlabeled बचे हुए हैं. For example C3 बचा हुआ है, C4 बचा हुआ है, C7 बचा हुआ है, C9 बचा हुआ है और C10 बचा हुआ है, और बाकी के पांच जो है वो गायब हो गए एंड दे हैव गॉट रिप्लेस्ड बाय अनलेबल्ड सीज. नाउ व्हाट डज दिस ऑब्जर्वेशन इंडिकेट? द टोटल काउंट ऑफ ए इज नॉट चेंजिंग, नाइदर ऑफ बी नॉर ऑफ सी चेंजिंग. दिस मींस द स्टेट ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम हैज बीन वेल अचीव्ड, ठीक है. बट इफ इट वुड हैव बीन अ स्टैटिक, देन किसी भी टाइम पे एस्टैब्लिशमेंट के बाद, टाइम t इज इक्वल टू 2 मिनट देखूं या टाइम t इज इक्वल टू 4 मिनट देखूं या टाइम t इज इक्वल टू 7 मिनट देखूं, हर टाइम पर मुझे यही मॉलिक्यूल्स, लेबल्ड मॉलिक्यूल्स मिलने चाहिए थे ए बी और सी के, जो लेबल करके मैंने रखा है. अगर वो नहीं मिल रहे हैं, कोई और मिलने लगा, इसका मतलब क्या है कि अभी भी ए वाले मॉलिक्यूल्स बी वाले मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्ट करके सी वाले मॉलिक्यूल्स बना रहे हैं एंड साइमल्टेनियसली सी वाले कुछ मॉलिक्यूल्स जो हैं ब्रेक करके ए और बी के रेस्पेक्टिव मॉलिक्यूल्स जनरेट कर रहे हैं. इज दैट ओके? आर वी गेटिंग दिस पॉइंट नाउ? यस सर. क्लियर है या कोई डाउट अभी भी? Everything crystal clear to everyone? Yes, sir. Yes. Sir, मुझे वो chemical equilibrium का note करना था. अरे ठहरो, chemical equilibrium का ये वाला पहले सबका note हो गया. हाँ sir. इसके immediately बाद define the state of chemical equilibrium. You can start with when concentration or partial pressure or mole fraction of reactant or product becomes non-changing, we say that state of chemical equilibrium has been achieved. Clear? Can we write on it our own? ये वाला statement? Yes or no? हाँ sir. Yes. Very good. तो note करिए. Yeah.
TH दो यस दो द कंसेंट्रेशन आद्या अब मेरे को पढ़ाना तो देख लेना डज नॉट और वो सेकंड पॉइंट के बाद है हाँ ये थर्ड पॉइंट है एंड मैक्रोस्कोपिक लेवल बट एंड माइक्रोस्कोपिक लेवल द रिएक्शन कीप्स टेकिंग प्लेस इन बोथ forward and backward backward direction. Is that okay? ये point note कर लिया हम लोगों ने Next thing about it is ये नोट कर लिया पॉइंट हम लोगों ने सर आपने जो जस्ट लिखा वो हो गया हाँ यही लिखना है इसके बाद यहाँ पर एक डिस्क्लेमर या काइंड ऑफ मोर डिस्क्रिप्टिव आइडिया अबाउट इक्विलिब्रियम ठीक है बेसिकली लॉ ऑफ मास एक्शन जिस पे बेस्ड है हमारा इक्विलिब्रियम का ये आइडिया उसके रिगार्डिंग ये एक डिस्क्लेमर होता है कि द लॉ ऑफ मास एक्शन इज वैलिड इन कंसेंट्रेशन टर्म्स ओनली व्हेन कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स आर लो ठीक है इफ द कंसेंट्रेशन एंड और कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट इज नॉट लो इफ इट इज हायर ठीक है देन लॉ ऑफ मास एक्शन गेट्स मॉडिफाइड Are we getting this point? Then law of mass actions get modified. Modified क्या होता है कि instead of concentration or concentration is replaced with जैसे हम लोग वहां पे concentration of a raised to the power a डाल रहे थे that is simply replaced by activity of a. There is something called activity of a. Raised to the power a, ठीक है? Now ये activity और concentration में क्या difference है? That is something we will have to understand, ठीक है? See the difference is कि microscopic level पर अगर मैं समझाऊँ तो ऐसे होगा कि suppose if I have too many a's present, ठीक है? बहुत सारे ए प्रेजेंट है एंड हायर कंसेंट्रेशन पर डेफिनेटली यही होगा कि यू हैव टू मेनी एज विल बी प्रेजेंट पर यूनिट वॉल्यूम राइट सिमिलरली बी का भी अगर कंसेंट्रेशन ज्यादा है तो बी के भी टू मेनी बीज विल बी प्रेजेंट राइट इन यूनिट वॉल्यूम नाउ इफ द नंबर ऑफ ए एंड बी पर यूनिट वॉल्यूम इज गोइंग टू बी लार्जर ठीक है द चांसेस दैट ठीक है
each A molecule may not be surrounded by B molecules at any given time will definitely be higher. Or I can say that same thing in other words, that the chances that two A type molecule or two B type molecules happens to be together at higher concentration, the chances are more, right? The probability is more that the two A type or three A type or similarly two B or three B types molecules are sitting closer. Am I making sense? मतलब हर A molecule के vicinity में B का एक molecule हो ही इसके chances थोड़े कम हो जाएंगे. That means A के बाजू में A का भी molecule हो सकता है. क्यों? क्योंकि इसका concentration ज्यादा है. सॉरी, क्या बोल रहे हो हर्षित? फिर से एक बार कंसेंट्रेशन का बताने के लिए, मतलब नहीं समझा मुझे क्या बताना है. आपने बैंक में भी देखा एट हायर कंसेंट्रेशन अलग अलग होता है. मतलब ये एक एंटिटी नहीं है. बहुत लोग ग्लोबल को रिपोर्ट करते हैं, बहुत लोग ग्लोबल में रिपोर्ट करते हैं, दूसरी एंटिटीज होती है. हेलो, तो मतलब ऐसा सारे लोग को इधर ही फिट करना इन वन चार्ट, दैट मे नॉट बी पॉसिबल. हर से मैं आपको पूछ रही थी, कमिटीज का तो ऑलरेडी आपको वो स्ट्रक्चर दे दिया. नहीं, बोथ सूट की जरूरत नहीं है. कोई एक का भी होगा तब भी, जिसका कंसेंट्रेशन हायर होगा हो जाएगा. जैसे ए का कंसेंट्रेशन हायर हुआ तो ए का, ए के मॉलिक्यूल्स आपस में एक दूसरे के सराउंडिंग में रहे, इसकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी. ठीक है, सिमिलरली बी का भी अगर बढ़ जाएगा कंसेंट्रेशन, तो बी के भी मॉलिक्यूल्स का आपस के सराउंडिंग में रहना, मतलब बी के मॉलिक्यूल के सराउंडिंग में बी के ही मॉलिक्यूल के एग्जिस्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी. ठीक है, व्हाट आई एम सेइंग, आर यू गेटिंग दिस नाउ, या फिर मेरा माइक काम नहीं कर रहा है? ठीक है, चलेगा. मेरा वाला तो कंफर्म हो गया. अभी तुमको समझ में आया हर से कि जिसका क्वांटिटी ज्यादा हो जाएगा उसके मॉलिक्यूल्स उसी के मॉलिक्यूल को सराउंड करने लगेंगे. ठीक है, अब जब ए के मॉलिक्यूल को ए के ही मॉलिक्यूल सराउंड करने लगेंगे तो बी के साथ उसकी इंट्रैक्शन कम हो जाएगी, राइट? एंड दैट इज वेयर एक्टिविटी क्या होता है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंटरैक्टिंग पर यूनिट टाइम पर यूनिट वॉल्यूम. ठीक है, और दैट इज ऑल्सो कॉल्ड रिएक्टिविटी. तो अब ए के मॉलिक्यूल को अगर ए का ही मॉलिक्यूल सराउंड कर लिया तो बी के साथ उसका इंट्रैक्शन कम हो गया, मतलब एक्टिविटी कम हो जाएगी. एम आई मेकिंग सेंस ऑल ऑफ यू? सो हायर कंसेंट्रेशन पर द रियलिटी इज दैट लॉ ऑफ मास एक्शन विल गेट मॉडिफाइड अ बिट. इंस्टेड ऑफ कंसेंट्रेशन टर्म्स यू आर गोइंग टू हैव अ एक्टिविटी टर्म. और एक्टिविटी कैसे डिफाइंड होता है, तो एक्टिविटी जो होता है, एक्टिविटी ऑफ ए इज नथिंग बट देयर इज अ टर्म कॉल्ड फ्यूगैसिटी, फ्यूगैसिटी ऑफ ए इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ ए. ठीक है, एक्टिविटी ऑफ ए इज डिफाइंड एज फ्यूगैसिटी ऑफ ए इनटू कंसेंट्रेशन ऑफ ए. इज दैट ओके? फ्यूगैसिटी एक फैक्टर होता है, इट इज अ फैक्टर टू कोरिलेट एक्टिविटी एंड कंसेंट्रेशन. ठीक है, इट इज अ कोरिलेटिंग फैक्टर बिटवीन एक्टिविटी एंड कंसेंट्रेशन. ठीक है,
इसकी वैल्यू जनरली 0 से 1 के बीच में लाई करती है. एट लो कंसेंट्रेशंस एफ बिकम्स इक्वल टू 1 एंड देयरफॉर एक्टिविटी बिकम्स इक्वल टू कंसेंट्रेशन. ठीक है, दिस इज जस्ट एन एडिशनल पॉइंट व्हिच आई एम गिविंग टू यू गाइस to give you a better clarity about how the things are happening. ठीक है, fugacity generally आपको इस लेवल पर पूछा जाएगा, इसके चांसेस बहुत कम है, बट कॉम्प्रिहेंशन वगैरह में इसको पूछा जा सकता है, कॉम्प्रिहेंशन दे करके इसके बारे में पूछा जा सकता है, अदरवाइज डायरेक्टली पूछे जाने के चांसेस कम है. ठीक है, स्टिल मैंने आपको बता दिया, यू कीप इट इन योर माइंड, नोट इट एंड कीप इट इन योर माइंड, काइंडली नोट दिस एंटायर इंफॉर्मेशन अप टू हियर. Just after this, you can note this, the definition of activity. To produce CC and DD, ठीक है, तो लाइक कंसेंट्रेशन टाइम ग्राफ ऑफ दिस रिएक्शन, ये रिएक्शन तो नहीं होगा, द रिएक्शन हैज टू बी मॉडिफाइड अ बिट, ए ए प्लस बी बी गिविंग अस सी सी, क्योंकि प्रोडक्ट इसमें एक ही है. ये रिएक्शन अगर होता है हमारे पास, तो ये रिएक्शन आपका इक्विलिब्रियम पोजीशन जो है वो अचीव हुआ, वो कंसंट्रेशन टाइम ग्राफ पर हमको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा. यानी एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद द कंसंट्रेशन ऑफ सी, कंसंट्रेशन ऑफ ए एंड कंसंट्रेशन ऑफ बी, this is A, this is B and this is C, all three are going to be constant, non-changing. Is that okay? And that is when we say that your equilibrium has been achieved. Am I making sense? Yes, sir. Okay. So, graphically ये इस तरीके से रिप्रेजेंट होएगा. अच्छा, इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में एक दो चीजें और है जो आपको ध्यान रखनी है. फॉर एग्जाम्पल, सपोज टाइम टी में ए का और 4 यूनिट्स कम होता है, बी का 3 यूनिट्स कम होता है और सी का इंक्रीज जो है वो 6 यूनिट्स है, या सी का इंक्रीज जो है वो 5 यूनिट्स है. एम आई मेकिंग सेंस? क्या बोला मैंने, ए डिक्रीज्ड बाय 4 यूनिट्स, बी डिक्रीज्ड बाय 3 यूनिट्स, सी इंक्रीज्ड बाय 5 यूनिट्स. बेस्ड ऑन दिस इंफॉर्मेशन, can you create a balanced equation and a expression for equilibrium constant? Yes, we can. ठीक है, मोल कॉन्सेप्ट अगर थोड़ा सा ध्यान करोगे आप लोग, तो ये स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या बताया करता था, एक टाइप के मॉलिक्यूल के ए पार्टिकल्स, ठीक है, A molecules of A type will react with B molecules of B type to produce C molecules of C type. Remember? अभी यहां पर क्या दिया गया है आपको इंफॉर्मेशन टाइम कंसेंट्रेशन ग्राफ में,
ए का कंसेंट्रेशन इज डिक्रीजिंग बाय 4 यूनिट्स, बी का कंसेंट्रेशन इज डिक्रीजिंग बाय 3 यूनिट्स एंड सी का कंसेंट्रेशन इज इंक्रीजिंग बाय 5 यूनिट्स इन अ गिवन टाइम टी। तो रेट क्या हो गया ए के फॉल डाउन करने का? 4 यूनिट बाय टी, 3 यूनिट बाय टी, 5 यूनिट बाय टी। और इसकी प्रोपोर्शनैलिटी किससे रहनी चाहिए? ये ए बी सी से रेस्पेक्टिवली। तो ए क्या हो गया इन शॉर्ट, ए की वैल्यू 4 आ जाएगी, बी की वैल्यू 3 आ जाएगी एंड सी की वैल्यू 5 आ जाएगी। इज दैट ओके? एम आई मेकिंग सेंस? यस। 4a 3b इज इक्वल टू 5c, परफेक्ट। लॉ ऑफ मास एक्शन यूज करके अगर मुझे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के लिए एक्सप्रेशन लिखना हो तो इट इज गोइंग टू बी कंसेंट्रेशन ऑफ a रेज टू द पावर 4, कंसेंट्रेशन ऑफ c रेज टू द पावर 5, प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स। इज दैट ओके? Noted. ये चीज नोट कर लिया हम लोगों ने? Yes. Okay. देखो अगर एक रिएक्टेंट एक प्रोडक्ट है और रेट ऑफ रिएक्शन टाइम दिया हुआ है, हाँ आ रहे हैं उस पे आ रहे हैं, अगला चीज वही है, डोंट वरी। और देखो यहाँ पर बेसिकली अगर रेट हमको दिया हुआ है और टाइम के रेस्पेक्ट में ग्राफ दिए हुए हैं तो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, ठीक है, आर एफ एंड रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन, ठीक है, रेट जनरली डिक्रीज करता है और रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इंक्रीज करता है एंड दे फाइनली बिकम्स इक्वल एंड दिस पॉइंट इज कॉल्ड स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम एंड दैट्स इट। रेट ऑफ फॉरवर्ड रेट ऑफ बैकवर्ड बिकम्स इक्वल और बिकम्स सेम at some point and that describes the state of equilibrium. So graphically state of equilibrium in terms of rate of backward and rate of forward reaction can be given like this. Oh, sorry, maine ulta likh diya hai ye. Rate of backward reaction is going to be this. नहीं, रेट ऑफ बैकवर्ड ऊपर ही लिखा था, रेट ऑफ बैकवर्ड इज गोइंग टू बी दिस। बैकवर्ड रिएक्शन का रेट हमेशा इंक्रीज करता रहेगा अगर एस्टेब्लिशमेंट हमारा फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है, तो मतलब रिएक्टेंट से अगर प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है और इसमें इक्विलिब्रियम फॉर्म हो रहा है तो दिस इज गोइंग टू बी द ग्राफ
ठीक है। और लेकिन उल्टा अगर हो रहा है, जैसे रिएक्टेंट हमने पहले ज्यादा ले लिया है और वो ब्रेक डाउन करके ए एंड बी बना रहा है, तो इट इज गोइंग टू बी रिप्रेजेंटेड लाइक ये जो होगा ये उस केस में लाइक सी अगर मैंने पहले ज्यादा ले लिया है और सी से ए और बी बन रहे हैं तो द रिएक्शन विल स्टिल बी रिटन एज दिस ओनली। और अगर हमने प्रोडक्ट बहुत ज्यादा ले लिया है तो उस केस में बैकवर्ड रिएक्शन विल बी रिप्रेजेंटेड एज दिस एंड फॉरवर्ड रिएक्शन विल बी रिप्रेजेंटेड एज दिस। ठीक है, मतलब जिसका क्वांटिटी डोमिनेंट रहेगा उसका इनिशियल रेट ज्यादा रहेगा, इनिशियल रेट ज्यादा रहेगा और धीरे धीरे रेट कम होएगा। ठीक है, टू अचीव अ इक्विलिब्रियम रेट। एंड जिसका रेट कम रहेगा उसका रेट धीरे धीरे बढ़ करके इक्विलिब्रियम रेट को मैच करने की कोशिश करेगा। इज दैट ओके? एम आई मेकिंग सेंस? बैकवर्ड और फॉरवर्ड में डाउट ना? देखिए, अगर हम लोगों ने रिएक्टेंट से रिएक्शन को स्टार्ट किया है, रिएक्टेंट्स स्टार्टेड द रिएक्शन विथ रिएक्टेंट्स देन द ग्राफ विच इज बींग शोन इज द राइट वन। रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन क्या होगा? धीरे धीरे डिक्रीज होगा, रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन बढ़ेगा। रिएक्टेंट से स्टार्ट किया है तो सी का क्वांटिटी इनिशियली जीरो रहेगा, जीरो रहेगा तो बैकवर्ड रेट ही नहीं रहेगा, जो भी रहेगा सिर्फ फॉरवर्ड रेट रहेगा। ठीक है, और शुरुआत में रिएक्शन के ए और बी का कंसेंट्रेशन मैक्सिमम रहेगा इसलिए उसका रेट भी मैक्सिमम रहेगा। धीरे धीरे ए और बी की क्वांटिटी कम होने लगेगी तो धीरे धीरे रेट भी एक सॉरी फॉरवर्ड रेट जो होगा दैट विल स्टार्ट डिक्रीजिंग। इज दैट ओके सर? हाँ बोलिए ना सर। मतलब मुझे ऐसा डाउट था कि फॉर्मेशन में मतलब जब वो एक रिएक्शन होके सी कंपाउंड बन गया फिर मतलब कि वो इक्विलिब्रियम में फिर उसके बाद चेंज हो रहा है और फिर सर वो बैकवर्ड रिएक्शन तब मतलब जब वो इक्विलिब्रियम से वापस रिएक्शन में आता रहता। इक्विलिब्रियम से वापस नहीं आ रहा है यार, सी जो फॉर्म हुआ ना उसी में से सी कुछ डिकम्पोज कर जा रहा है या ब्रेक करके ए और बी बना ले रहा है। ए और बी कंबाइन होकर के दो सी बनाया और पहले से बना हुआ दो सी जो था वो ब्रेक करके ए और बी बना लिया। ठीक है, तो शुरू माइक्रोस्कोपिक लेवल पर, ऑब्वियसली माइक्रोस्कोपिक लेवल पर, बट रेट्स तो रहेंगे, एग्जिस्ट करेंगे ना दोनों। ठीक है सर, बट ये ग्राफ किसका है? रेट वर्सेस टाइम। रेट, हाँ रेट वर्सेस टाइम ग्राफ है। अब रेट ऑब्वियसली फॉरवर्ड और बैकवर्ड रेट दोनों रेट होते हैं तो दोनों रेट, इसलिए नाम एक्सिस का नाम कुछ नहीं लिखा है, ओनली रेट लिखा है। ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन बोल सकते हैं आर एक्स एम, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड रिएक्शन। सर तो वो कभी आगे नहीं जाएगा? ब्लू कर्व आगे कंटिन्यू नहीं होगा, मतलब ये वाला नहीं, नहीं अभी यही ले लो बेटा, ये बेटा ये आगे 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 ऐसी स्ट्रेट लाइन जाते रहेंगे इन्फिनिटी टाइम तक, दोनों सेम रेट पर प्रोसीड करते रहेंगे फॉरवर्ड और बैकवर्ड। सर एक्टिविटीज इक्वल टू कंसंट्रेशन इन कैपेसिटी के बाद क्या लिखना था? इसके बाद हम लोगों को पहला पॉइंट लिखना है, ये ग्राफ बना लीजिए। ठीक है, दिस इज इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ ए,
दिस इज फाइनल कंसेंट्रेशन ऑफ टी, ठीक है? अभी पॉइंट ये है कि इनिशियल कंसेंट्रेशन माइनस फाइनल का, या हाँ, इनिशियल कंसेंट्रेशन माइनस फाइनल कंसेंट्रेशन विल गिव यू द अमाउंट ऑफ ए रिएक्टेड, ठीक है, इन टाइम टी। सिमिलरली बी का जो चेंज हुआ उसको हम अकाउंट कर लेते हैं और सी का जो चेंज हुआ उसको भी अकाउंट कर लेते हैं। तो इसकी अकाउंटेबिलिटी समझा रहा था मैं, और उससे टू डेवलप द स्टोशियोमेट्रिक रिलेशनशिप ऑफ बैलेंस इक्वेशन एंड फ्रॉम दैट डेराइविंग द एक्सप्रेशन फॉर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। ये तीन चीजें ग्राफिकल मेथड में कैसे रिलेट करेंगे, दैट इज व्हाट आई वाज एक्सप्लेनिंग, ठीक है? सो यू कैन टेक अ हेडिंग ऑफ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। उसके अंदर में पहला ग्राफ कंसेंट्रेशन ऑफ कंपोनेंट्स, ऑफ कंपोनेंट्स कंसेंट्रेशन ऑफ कंपोनेंट्स वो एग्जांपल है ना कि ए चार यूनिट। हाँ, ऑब्वियसली एक एग्जांपल प्रैक्टिकल लेकर के मैंने समझा दिया, ठीक है? दिस इज एन एग्जांपल, और इसके बेसिस पर ये ए बी सी एंड उससे के आप डेवलप कर सकते हैं। ये ए फोर यूनिट चेंज हुआ, ये इनिशियल माइनस फाइनल बाय टाइम, तो कोई एक नंबर आ जाएगा, रेशियो आ जाएगा, या टाइम तो सबके लिए सेम ही रहेगा, सो यू डोंट नीड टू बॉदर अबाउट टाइम, यू जस्ट हैव टू सी द लेवल ऑफ ए इनिशियल माइनस ए फाइनल, सिमिलरली बी इनिशियल माइनस बी फाइनल एंड सी फाइनल माइनस सी इनिशियल, सी फाइनल माइनस सी इनिशियल, इन ऑर्डर टू गेज द चेंजेस। Okay. Now you noted it. Thank you.
क्या क्यों बन के मंगल मंगल अभी के भी बिना ते बन क्यों सर? हाँ सर, लेकिन मुझे समझ नहीं आ वो एबीसी क्या है उस इक्वेशन। अरे एबीसी ए मॉलिक्यूल है, बी मॉलिक्यूल है और सी मॉलिक्यूल है कैपिटल वाले। और उसका क्या, उसका क्या मतलब नहीं समझा मुझे। मतलब उसका कोई वैल्यू तो नहीं होगा? स्मॉल ए की वैल्यू होगी, स्मॉल बी की वैल्यू होगी और स्मॉल कैपिटल की वैल्यू होगी ना। जैसे कार्बन इज रिएक्टिंग विद हाफ ऑफ ऑक्सीजन टू फॉर्म कार्बन मोनोऑक्साइड वन, तो ए की वैल्यू वन हो गई। ए बी स्मॉल ए स्मॉल बी एंड स्मॉल सी आर स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स एंड कैपिटल ए कैपिटल बी एंड कैपिटल सी आर रेस्पेक्टिव मॉलिक्यूल्स, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स एंड प्रोडक्ट मॉलिक्यूल्स। इज दैट ओके? तो हम लोगों को एग्जांपल या सी प्लस ए की चीज होती है। लव यू। आई एम सॉरी गाइस, एक्चुअली आध्याय थी सो आई वाज कॉलिंग दैट। एनीवे हां, ए बी सी का क्या बोल रहे थे अथर्व? तो वो रिएक्ट सर कोई एग्जांपल लेके बता। अच्छा, प्रॉपर रिएक्शन का एग्जांपल लेके बता दूं? हां बता देता हूं ना। देखो, अब कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह को लूंगा तो दैट्स गोइंग टू बी बिट ऑकवर्ड। मैं जो एग्जांपल ले रहा हूँ वो एक्चुअली इक्विलिब्रियम में बहुत ही ज्यादा प्रोडक्ट साइड रहेगा, जनरली उसको देखोगे तो नहीं, बट हाँ उसमें एक चीज क्लियर हो जाएगी कि हाउ ए बी सी आर टर्निंग आउट। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड ले लेते हैं, ठीक है, एंड आई विल रिएक्ट विद इट सल्फेट सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, H2SO4। सो हाउ इट इज, हाउ इज इट गोइंग टू बी, फाइनल थिंग इज गोइंग टू बी Al2SO4 होल थ्राइस, होल थ्राइस, ठीक है, इट विल बी 2, इट विल बी 3 एंड इट विल बी 6H2। इज दैट ओके? अब हम मान लेते हैं कि ये इक्विलिब्रियम में रहता है। अच्छा, अभी तक मैंने आप लोगों को ये बताया नहीं है, जब भी रिएक्शंस इक्विलिब्रियम में रहते हैं, ठीक है, परफेक्ट इक्विलिब्रियम, तो वी यूज दिस साइन इंस्टेड ऑफ जस्ट दिस एरो, ठीक है। ये साइन के अलावा दो साइन और आपको मिलेंगे इक्विलिब्रियम में। एक ऐसे होगा, ठीक है, जिसमें ये पीछे वाला एरो छोटा होगा और आगे वाला एरो बड़ा होगा। अब देखो, इसमें ये भी हो सकता है दिस थिंग एंड दिस थिंग आर एग्जैक्टली द सेम। ये दोनों जो है ये सेम इंडिकेटर्स हैं। दिस सिंपली इंडिकेट्स दैट इधर जो चीजें लिखी हुई हैं, ठीक है, रिएक्शन के टाइम पे वही डोमिनेंट रहेंगे। इज दैट ओके? यानी ये प्रोडक्ट डोमिनेंट इक्विलिब्रियम रिएक्शन है, और ऑन कॉन्ट्रारी ये ऐसा भी रह सकता है, दिस साइड इज बिगर एंड दिस साइड इज स्मॉलर, ठीक है, ये ऊपर लिखा रहे या नीचे लिखा रहे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये दोनों जो है ये इंडिकेट करते हैं, दिस इंडिकेट्स प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम, प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम, एंड दिस रेफर्स टू रिएक्टेंट फेवर्ड इक्विलिब्रियम। इज दैट ओके? Am I making sense? ये तीन क्या बोलते हैं notations या क्या बोलूं इनको, notations ही बोलेंगे और क्या बोलेंगे, साइन ऑफ इक्विलिब्रियम रिएक्शन ये अगर रहता है कहीं पर, दैट मीन्स इट इज प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम,
एंड ये रहता है मतलब है रिएक्टेड फेवर्ड इक्विलिब्रियम, जिस तरफ वाला एरो बड़ा रहेगा मतलब उस साइड का डोमिनेंस है, इज दैट ओके? अब यहाँ पर अगर मुझे लिखना है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वगैरह, तो मैं कैसे लिखूंगा एक्सप्रेशन उसका, k इज गोइंग टू बी इक्वल टू एल टू एसओ फोर होल थ्राइस का कंसेंट्रेशन इनटू H2O का कंसेंट्रेशन रेज टू द पावर 6 डिवाइडेड बाय AlOH होल थ्राइस का कंसेंट्रेशन का स्क्वायर इनटू H2SO4 के कंसेंट्रेशन का क्यूब। इज दिस ओके? हाँ बोलो ना। सर मैंने वो आपने ग्राफ बताया था ना। अच्छा जा फिर ये वाला ग्राफ समझे थे, इसका इंटरप्रिटेशन समझ गए थे ना? अरे ये लिख के तो भेजा था ना तुमने, ए बी बी सी सी, ये पांच चार यूनिट कम, ये तीन यूनिट कम और ये पांच यूनिट बढ़ा, तो क्या मतलब होगा उसका? हाँ तो वो हो गया, वो समझ में आ गया तुमको। उसके बाद मैंने ये समझाया कि रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन बराबर हो गया तो इक्विलिब्रियम आ गया, अगर रेट और टाइम का ग्राफ है, ठीक है। उसके बाद अथर्व देश पांडे का ये आया क्वेरी कि सर ये चीज समझ में नहीं आ रही है मुझे, एक लाइव एग्जांपल देके समझाओ। तो उसको पहले मैंने इसके फॉर्म में ही समझाने की कोशिश करी फिर से, बट ही वॉज कंफ्यूज, तो देयरफॉर आई टुक दिस एग्जांपल। और जब ये एग्जांपल लिखने लगा तो ये साइन ऑफ इक्विलिब्रियम जो है इसको मैं एक्सप्लेन करने लगा। अरे अथर्व देश पांडे बहुत बुद्धू आदमी हो तुम। चलो सो नाउ यू अंडरस्टूड व्हाट इट वाज इम्प्लाइंग? हाँ सर। आपको इशू नहीं है ना? ठीक है चलो। इस बीच में ये हुआ कि एक साइन का मैंने एक्स्ट्रा बता दिया। हाँ हर्षित बोलो, क्या पूछ रहे थे? सो डोमिनेंट साइड वाला पॉइंट में समझो। अरे प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम एंड रिएक्टेड फेवर्ड इक्विलिब्रियम्स, ठीक है, या प्रोडक्ट फेवर्ड रिएक्शन एंड रिएक्टेंट फेवर्ड रिएक्शंस, ये देखते आए हैं हम लोग ऊपर से, ठीक है। जी के टाइम पर भी बात किया था हमने ना कि प्रोडक्ट फेवर्ड होगा, मतलब अगर हम लोग छोड़ देते हैं रिएक्शन को होने के लिए तो ज्यादा अमाउंट जो होगा वो प्रोडक्ट का हो जाएगा, रिएक्टेंट बहुत कम अमाउंट बचा रहेगा, ठीक है। और रिएक्टेंट फेवर्ड वाले में क्या होता है, रिएक्टेंट का अमाउंट ज्यादा बचा रहेगा, प्रोडक्ट बहुत कम फॉर्म होएगा। इज दैट ओके? कट गया है अभी, मत मसलो, बार बार बोल रही हूँ। हेलो। हाँ तो जब हमको उसी चीज को इक्विलिब्रियम के साइन में दिखाना होता है तो ये वाला जो ये एक तो ये इक्विलिब्रियम का साइन रहेगा जो कि आपको हर जगह मिलेगा, ठीक है। तो ये रहा था तो कोई बात ही नहीं है, देयर इज नो इश्यू एट ऑल, यू कैन वेरी इजिली कॉम्प्रिहेंड दैट दिस इज व्हाट आर वी सेइंग एग्जैक्टली, ठीक है। बट मेनी टाइम्स होता क्या है कि इक्विलिब्रियम का साइन ये वाला रहा तो ये नॉर्मल इक्विलिब्रियम का साइन है। हाँ हेलो अथर्व सावंत बोलिए। यू वॉन्टेड टू से समथिंग अथर्व सावंत? यस आई एम सेइंग समथिंग, यस I am saying something. Yes, saying something. हाँ सर अभी सुनाई दे रहा, तो मुझे सुनाई नहीं दे रहा था आपके पास 5 मिनट।
खैर 5 मिनट में कुछ लूज नहीं किया है तुमने, 5 मिनट में तो यही चीज समझा रहा था। फिर फाइनली समझाने के बाद पता चला कि अथर देश पांडे को पता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, सो दैट वॉज वेस्ट ऑफ एनर्जी ऑन माई पार्ट। ठीक है, अभी हर्षित को ये डाउट हो रहा है कि सर प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम और रिएक्टेड फेवर्ड इक्विलिब्रियम, सी ये साइन जो होता है ये इक्विलिब्रियम का साइन है। ठीक है, अब इसमें दो वेरिएशंस और भी होते हैं। पहला वेरिएशन जो है वो इस टाइप का वेरिएशन है जिसमें राइट साइड में बड़ा एरो रहेगा और लेफ्ट साइड वाला एरो जो रहेगा वो छोटा रहेगा। जब राइट साइड वाला बड़ा एरो रहता है तो राइट साइड में जनरली प्रोडक्ट्स रहते हैं, दैट मींस दैट इज अ प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम। ठीक है, वेयर एज जब इस तरह का एरो रहे, लेफ्टवर्ड एरो बड़ा रहे राइटवर्ड एरो छोटा रहे, दैट मींस रिएक्टेड फेवर्ड इक्विलिब्रियम। ऐसे इक्विलिब्रियम में हमारे रिएक्टेंट जो है अनरिएक्टेड फॉर्म में ज्यादा रहेंगे और प्रोडक्ट जो होगा वो कम रहेगा। रिएक्टेंट्स रिएक्ट करके कम प्रोडक्ट फॉर्म किए रहेंगे एट इक्विलिब्रियम। बात समझ में आ रही है? मतलब ये इन सारे केसेस में मे बी 70-80% तक रिएक्शन हो गया रहेगा, 90 भी हो सकता है, 98% भी हो सकता है। ठीक है, ऐसे रिएक्शंस में मे बी 10%, 5% और 2% रिएक्शन कंप्लीट होकर के रहेगा, बाकी जो होगा वो क्या होगा, रिएक्टेंट ओरिजिनल फॉर्म में ही प्रेजेंट रहेंगे। प्रोडक्ट 2%, 3%, 5%, 7%, 10-15-20% तक फॉर्म होके रहेंगे, बाकी जो अमाउंट रहेगा वो क्या रहेगा, रिएक्टेड फॉर्म में रहेगा। इज दैट ओके? कैन वी टेक डाउन दीज थ्री साइंस? Not with this, rather with this. ठीक है, A A plus B B giving us C C, and you can note this is sign of equilibrium. Is that okay? Yes. उसके बाद फिर से ए बी सी के बदले मान लो डी लिखना है तो डी डी प्लस ई ई गिविंग अस एफ ऑफ एफ। ठीक है, या फिर इसी को लिख दोगे डी डी प्लस ई एफ ई ई गिविंग अस ये F of F। ये दोनों का मतलब क्या हुआ, दिस इज साइन ऑफ प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम। Is that okay? इसके बाद एच एच प्लस जी जी गिव्स पापा गुस्सा करेंगे एम एम। ठीक है, सोनू देखो आद्य को क्या हो गया है, पापा जवाब देना उनको क्या हो गया है। नहीं नहीं खेल का कोई बात नहीं है, पापा पूछ रहे हैं आद्य को क्या हो गया, ऐसा क्यों कर रही है ऐसे जानवर के जैसे। हाँ ठीक है, सोनू जानवर बन गई है वो आज, I can't help it. अब तेरे जीवेंगे हम जहर से
साइन ऑफ इक्विलिब्रियम, साइन ऑफ प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम. प्रोडक्ट फेवर्ड इक्विलिब्रियम में के इज गोइंग टू बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1000. रिएक्टेड फेवर्ड इक्विलिब्रियम, साइन ऑफ रिएक्टेड फेवर्ड इक्विलिब्रियम. The K value or equilibrium constant for reactant favored equilibrium is going to be less than or equal to 0.001. ठीक है, equilibrium constant जो है चार वो type के होते हैं. Equilibrium constant in concentration, equilibrium constant in partial pressure, equilibrium constant in mole fraction and thermodynamic equilibrium constant. ठीक है, थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट. आई होप यहाँ हाँ बोलो. सर एक ऊपर हम लोग ने ग्राफ बनाया था और एक उसके नीचे भी बनाया था, ऊपर वाला खाली बनाया तो चलेगा? हाँ चलेगा, कोई इशू नहीं है. ठीक है, और यहाँ पर देखो एक इक्वेशन लिखा गया है. ठीक है, ए ए वेयर ए इज अ गैस, बी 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 इज एक्वस इन एक्वस फॉर्म, इट इज इन ए एक्वस फॉर्म, ये गैसियस फॉर्म में है, ये एक्वस फॉर्म में है. ये भी एक्वस फॉर्म में है, सी और डी भी एक्वस फॉर्म में है. अब ऐसे फॉर्मेट में वी आर ट्राइंग टू पुट द के सी के पी के एक्स एंड के थर्मोडायनेमिक ऑल इन पर्सपेक्टिव. ठीक है, सी के सी इज गोइंग टू बी रिटन एज व्हाट? इट्स गोइंग टू बी रिटन एज concentration of C raised to the power C, concentration of D raised to the power D divided by concentration of A raised to the power A, concentration of B raised to the power B. ठीक है, reactants दो type के हैं. यहाँ पर एक chamber है, उसके अंदर थोड़ा सा solution है जिसमें B है और इसके ऊपर ये gas A है. ठीक है, बी सॉल्यूशन में ए गैस में ये रिएक्ट कर रहे हैं दोनों, और सी और डी जो है वो सॉल्यूशन में फॉर्म कर रहे हैं, वो हवा में नहीं है, गैस में नहीं है. तो इनका पार्शियल प्रेशर जो हो जाएगा ए बी और सी बी और डी का, बी सी और डी का, ठीक है, दैट विल बी वन. एंड पार्शियल प्रेशर सिर्फ इसका बचेगा गैसियस कंपोनेंट का. That is one thing which we'll look into the this thing. But अभी के लिए मान लो करना होगा तो कैसे करेंगे? Kc अगर मुझे लिखना है तो सबके concentration को लिखेंगे हम और उनके power stoichiometric coefficient डालेंगे.
केपी अगर लिखना होगा तो सबका पार्सल प्रेशर लेंगे, पीसी इज पार्सल प्रेशर ऑफ सी, पीडी इज पार्सल प्रेशर ऑफ डी, पीए इज पार्सल प्रेशर ऑफ ए एंड पीबी इज पार्सल प्रेशर ऑफ बी. ठीक है, तो केपी इज गोइंग टू बी रिटेन एज पीसी रेज टू द पावर सी, पीडी रेज टू द पावर डी, पीए रेज टू द पावर ए, पीबी रेज टू द पावर बी. Is that okay? केक्स जो होता है मोल फ्रैक्शन में, वो सबके मोल फ्रैक्शन रेस्पेक्टिव मोल फ्रैक्शन रेज टू द पावर सी और डी कर देते, मतलब रेस्पेक्टिव स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट मोल फ्रैक्शंस रेज टू द पावर ऑफ स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट. ठीक है, और उसको लिख देना कहीं पे डॉक्यूमेंट कर लेना कि कैसे कैलकुलेट करा है. नहीं लेकिन आई थिंक उसके नीचे वाला पॉइंट एच इज मंथली है ना. इज दिस ओके? के थर्मोडायनेमिक जो होता है ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है. इसमें डिफरेंस क्या होता है कि ये किसी एक यूनिट या एक फॉर्मेट में नहीं होता है. इट सिंपली मींस कि जो जिस चीज जिस फॉर्मेट में है या जो जिस जो रिएक्टेंट या जो प्रोडक्ट जिस फॉर्मेट में है, ठीक है ना, उस फॉर्मेट में उसको एक्सप्रेस करिए. जैसे जो चीजें सॉल्यूशन के फॉर्म में है उनको सॉल्यूशन यानी उनके कंसेंट्रेशन टू द पावर स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट डालिए, और जो चीज गैसियस फॉर्म में है उसके पार्शियल प्रेशर के पावर आप स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट डालिए, और इससे जो वैल्यू आएगी दिस इज गोइंग टू बी टर्म्ड एज थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट. Are we getting this point? कोई तो और वो करना जेल के absence में, किसी और का उसने मेरे को नाम दिया था जेल के absence में इसके नाम पे. तो वाली concentration of air के जरिए pressure of right, क्योंकि A जो है वो gas है, इसलिए pressure of A raised to the power A आ गया. ठीक है, और जब बात आती है कि ये क्या बोलते हैं डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के, इसमें जब हम बात कर रहे होते हैं ना, तो अगर सारे कंपोनेंट्स मेरे एक्वस हैं या गैसियस हैं, ठीक है, अगर सारे एक्वस हैं तो के सी एम के विल बी सेम, अगर सारे गैसियस हैं तो के पी एम के विल बी सेम. ठीक है, बट अगर जैसे इस टाइप का कोई रिएक्शन हुआ जिसमें कुछ गैस है और कुछ एक्वस है, तो ना तो केसी से हम उसको एक्सप्रेस कर पाएंगे प्रॉपरली और ना केपी से एक्सप्रेस कर पाएंगे. उन सारे केसेस में द बेस थिंग इज के थर्मोडायनेमिक, इसलिए हम लोग जनरली ये बोलते हैं कि डेल्टा जी नॉट में जो के यूज हुआ रहता है दैट इज नथिंग बट के थर्मोडायनेमिक. एम आई मेकिंग सेंस? Is this clear in everybody's mind? ये एक बार देख लेना अपना जो मंथली वाला फाइलिंग करते हैं ना, उसमें लिक्विडिटी मिसमैच वो लोग जनरली देखता है, उसमें कहीं पे बोरोइंग का डेटा नहीं जाता है ना. तो रखिए सम फोकस. हाँ, ऑब्वियसली नोट करना है आप लोगों को. मेरा हैंग कर गया है बोर्ड. ठीक है, KC, KP, KX, ठीक है. नाउ सपोज ये एक हमारे पास रिएक्शन है जिसमें सारे गैसेस हैं, ठीक है. अगर सारे गैसेस हैं तो कंसेंट्रेशन ऑफ A कैन बी रिटन एज Na by V, B का कंसेंट्रेशन Nb by V, C का कंसेंट्रेशन Nc by C एंड D का कंसेंट्रेशन Nd by V, ठीक है. Where V is the volume of container, assuming that all gases are behaving ideally, PV is going to be equal to nRT or P is equal to nRT by V. PA will be equal to Na by V RT,
that is PA is equal to concentration of A into RT, PC is equal to concentration of CRT, PB is equal to concentration of B into RT, PD is equal to concentration of D into RT. Is that okay? यहाँ तक की चीजें. और any issues? बेटा टीचर ने संडे का स्पेलिंग क्या बताया बताना. संडे का स्पेलिंग Yeah.
सर वो लाइन के नीचे कंप्लीट लाइन क्या है? कहाँ पे? हाँ सर भाई टॉपिक नहीं समझा मुझे, व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट? नहीं सर वो जो लाइन था पार्शियल प्रेशर ऑफ ए बी सी डी कंपोनेंट्स एट इक्विलिब्रियम then kp can be expressed as pc raised to the power c pd raised to the power d pa raised to the power a and pv raised to the power b pc pd pd pa ko concentrations ke terms mein hum log is tarike se likh sakte hain concentration of c raised to the power c d raised to the power d a raised to the power a b raised to the power b rt raised to the power c plus d minus a plus b ठीक है और केपी इज इक्वल टू केसी इंटू आर टी रेज टू द पावर सी प्लस बी माइनस ए प्लस बी और डेल्टा एन जी ठीक है वेयर डेल्टा एन जी इज द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैसियस प्रोडक्ट्स माइनस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैसियस रिएक्टेंट्स मोल्स नहीं स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स ठीक है सर हो गया तो यहाँ तक हम लोगों ने नोट कर लिया हाँ सर हर्षित एंड सृष्टि नोटेड हर्षित सृष्टि नोटेड हो गया हाँ सर PA can be written as NA by VRT. XA can be written as NA by NA plus NB plus NC plus ND. XB NB by sum of these. XC NC by sum of these. XD ND by sum of these. ठीक है अभी P total is equal to PA plus PB plus PC plus PD, which is nothing but NA by VRT, NB by VRT, NC by VRT, ND by VRT. ठीक है P total इन सबको ऐड कर दिया टोटल मोल्स by RT. तो XA can be written as PA by P total. ठीक है XA is equal to PA by P total, that is this. XB is equal to PB by P total. यही अल्टीमेटली हमको लाना था ना दैट वॉज एक्स ए राइट दैट कैन बी क्लियरली गॉट आई मीन वी कैन गेट इट बाय पुटिंग पी ए बाय पी टोटल सिमिलरली एक्स बी इज इक्वल टू पी बी बाय पी टोटल पी सी बाय पी टोटल पी डी बाय पी टोटल ठीक है और पी ए इज इक्वल टू एक्स ए पी टोटल एक्स बी पी टोटल एक्स सी पी टोटल एक्स बी पी टोटल
सर ये डायरेक्टली लिखा तो भी चलेगा ना क्वेश्चन? हाँ पता है तो यू कैन डायरेक्टली राइट दिस, नो इश्यूज. देयरफॉर केपी इज इक्वल टू दिस व्हिच कैन बी रिप्लेस्ड एज पीसी सॉरी एक्ससी पावर सी पी टोटल सी एक्सडीडी पी टोटल डी एंड दिस थिंग which will be transformed into xc power c, xd power d, xa power a and xb power b into p total raised to the power c plus d minus a plus b, which is kp is equal to kx into p total raised to the power ng. Kp is equal to kc rt delta ng, which is equal to kx p total delta ng. ठीक है, Kc is equal to Kx into P total by Rt to the power delta Ng. Is that okay? Kp, पिछले वाले expression से ये value आई थी and Kp is equal to this value from 9b. Therefore, the final expression can be written as this. And Kc is equal to Kc and Kx को अगर relate करना है तो Kc is equal to kx into p total by rt raised to the power ng. ठीक है, you guys may not write these, you can just write it from here itself directly. xa is equal to pa by p total, these four things, or even better write it from here itself. We know that this thing is going to be there. Therefore, Kp is equal to this, this, this and this. Am I making sense? यहाँ से आप सीधे सीधे write कर सकते हो.